ये देखें, ये इसकी बेस मुकम्मल हो रही है। ये दराज आ गए इनके, ये इसकी टाली की प्योर बेस बन गई है। ये देखें, अब इसके ऊपर होगी एंटीक। ये देखिए, ये ड्रेसिंग टेबल आ गई है। ये इसका छोटा पल्ला आ गया और ये इसका ड्रेसिंग का फ्रेम आ गया। ये पूरे बेड की अब बेस तैयार है। आज इसके अभी थोड़े बहुत छोटे मोटे काम होने के बाद एंटीक होगी इसके ऊपर। फिर आपको एंटीक होते हुए दिखाएंगे। फिर ग्लास हार्डनर लगेगा। फिर ये इंशाल्लाह कल तक बिल्कुल फाइनल हो जाएगा। बेस में टाइम लगता है। ये देखिए।